ब्रदर। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से मैं आपके लिए लाया हूं एक ऐसा न्यू और क्रेजी एक्सपेरिमेंट जिसमें कि फ्रेंड्स हम घर पर एक पेपर एरोप्लेन बनाने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड्स हम कोई भी ऐसी वैसी एरोप्लेन नहीं बनाने वाले हैं। फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे बैट एरोप्लेन यानी कि चमगादड़ वाली एरोप्लेन। और फ्रेंड्स ये एरोप्लेन चमगादड़ जैसी दिखेगी नहीं, फ्रेंड्स ये चमगादड़ जैसी उड़ने भी वाली है। और फ्रेंड्स अगर आप भी ये एरोप्लेन बनाना चाहते हैं तो हमारे चैनल टीवी ब्रदर्स को सब्सक्राइब करें, अभी के अभी सब्सक्राइब करें और इसी वक्त सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आज की हमारी ये जो वीडियो है ये बहुत ही कमाल धमाल होने वाली है। तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं आज की हमारी ये चमगादड़ वाली एरोप्लेन। तो फ्रेंड्स इस पेपर एरोप्लेन को बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने लिया एक पेपर। और फ्रेंड्स अगर आप भी ये एरोप्लेन बनाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप भी अपनी कॉपी का पेपर ले सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आपकी जो कॉपी का पेपर होगा वही A4 साइज का पेपर होता है। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैंने भी यहाँ पर मेरी कॉपी का पेपर ले लिया है और फ्रेंड्स ये भी A4 साइज का है। तो फ्रेंड्स चलिए हमारी आज की ये पेपर एरोप्लेन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें इसे हाफ फोल्ड कर लेना होगा फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। यहाँ पर मैंने इसे हाफ फोल्ड कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब हमें इसका भी हाफ फोल्ड कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक साइड का हाफ फोल्ड कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब हम इसे दूसरी साइड से भी फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसे हाफ फोल्ड कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हमारा ये जो पेपर है ये 4 फोल्ड हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब हमें कुछ इस तरह से इसे फोल्ड करना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर हमें बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ना होगा, लेकिन फ्रेंड्स हमें इसके पीछे की साइड थोड़ा गैप छोड़ना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसे कुछ इस तरह से फोल्ड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसे प्रेस कर दिया है और फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ा है, लेकिन फ्रेंड्स इसके पीछे की साइड मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गैप छोड़ा है। तो फ्रेंड्स अब हम इसके दूसरे साइड से भी कुछ इसी तरह से फोल्ड कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी मैंने इसके आगे की साइड बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ा है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसके पीछे की साइड थोड़ा सा गैप छोड़ा है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा पेपर कुछ इस तरह से आपको दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो एरोप्लेन है वो आधी बन चुकी है। तो फ्रेंड्स अब हम इसे पूरा बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स उसके लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले इसे कुछ इस तरह से फोल्ड करना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर हमने थोड़ा सा गैप छोड़ा है, उसके आगे की साइड से हमें इसे कुछ इस तरह से फोल्ड करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसे प्रेस कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हम इसे कुछ इसी तरह से दूसरी साइड से भी फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो एरोप्लेन है वो कुछ इस तरह की बन चुकी है। तो फ्रेंड्स अब हम इसका भी हाफ फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको भी हाफ फोल्ड कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब आपको कुछ इस तरह से इस एरोप्लेन को रखना होगा और फ्रेंड्स उसके बाद आपको इसके कोनों को कुछ इस तरह से यहाँ पर फोल्ड करना होगा और फ्रेंड्स इसकी जो किनारी है वो एकदम से सही होनी चाहिए। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दूसरी साइड से भी कुछ इस तरह से इसे फोल्ड कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हमें कुछ इस तरह से इसे वापस से हाफ फोल्ड कर लेना होगा। फ्रेंड्स ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इसकी किनारी रखी है, फ्रेंड्स उस साइड से हमें इसे फोल्ड कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी एरोप्लेन बनने लग रही है। तो फ्रेंड्स अब हमें इसे कुछ इस तरह से पीछे की साइड फोल्ड कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स अब वापस से हमें इसे हाफ फोल्ड कर लेना होगा और फ्रेंड्स अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा गैप देकर इसे फोल्ड कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स अब हमें कुछ इस तरह से इसे फिर से फोल्ड कर लेना होगा और फ्रेंड्स ये होंगे हमारे चमगादड़ के पंख। फ्रेंड्स ये हमारी लास्ट स्टेप होगी और फ्रेंड्स उसके बाद हमारी जो चमगादड़ वाली एरोप्लेन है वो एकदम बनके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हम इस पे दूसरी साइड वाला पंख भी बना देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो चमगादड़ वाली एरोप्लेन है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हमारी जो पेपर एरोप्लेन है वो सिर्फ चमगादड़ जैसी दिखेगी नहीं, ये चमगादड़ जैसी उड़ने भी वाली है। तो फ्रेंड्स चलिए इसे उड़ाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हमारी चमगादड़ वाली एरोप्लेन को उड़ाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स इसको उड़ाने के लिए फ्रेंड्स हमें इस तरह से इसको पकड़ना होगा। फ्रेंड्स अगर आप इसे ऐसे नहीं पकड़ेंगे तो फ्रेंड्स हमारी जो चमगादड़ वाली एरोप्लेन है ये नहीं उड़ेगी। फ्रेंड्स ये देखिए कुछ इस तरह से आपको इसे पकड़ना होगा। फ्रेंड्स अब हम उड़ाते हैं हमारी एरोप्लेन।
जाकर उड़ रही थी। और फ्रेंड्स ये जब उड़ रही थी तो फ्रेंड्स ये एकदम चमगादड़ जैसी ही लग रही थी। तो फ्रेंड्स अगर आप भी ये चमगादड़ वाली एरोप्लेन घर पर बनाना चाहते हैं तो आप बड़ी आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल ट्रिकी ब्रदर्स को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।